नमस्कार दोस्तों, मैं हूं महबूब अंसारी और आप देख रहे हैं पैनल 24। रणवीर अलाहाबादिया यूट्यूब का एक ऐसा नाम जो अपने पॉडकास्ट के लिए जाने जाते हैं, लेकिन उनके लिए मुसीबत तब बढ़ गई जब उनका एक बयान तेजी से वायरल हो रहा है जिसमें वो पेरेंट्स को लेकर बेहद अपमानजनक बातें करते दिख रहे हैं। अगर देखा जाए तो रणवीर पर लोगों का गुस्सा होना जायज़ भी है, क्योंकि वो अपने पॉडकास्ट में धार्मिक और स्पिरिचुअल बातें करते हैं और खुद ऐसी अपमानजनक बातों का उपयोग करते हैं। लोग उनकी बातों से इतना ऑफेंड हो गए हैं कि उन्हें जान से मारने की धमकी दे रहे हैं और उनके माता पिता को भी जान से मारने की धमकी मिल रही है। किसी को जान से मारने की धमकी देना भी एक अपराध है। इस सभी का फैसला कानून व न्यायालय करेगा। हम उम्मीद करते हैं कि आगे से कोई भी इन्फ्लुएंसर ऐसी अभद्र भाषा का उपयोग करने से बचेगा जो समाज में गलत असर ना पड़े। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए देखते रहिए पैनल 24।